रात की बहुत सारी रोटियां बच गई। कोई बात नहीं, उन रोटियों से हम बनाएंगे एक बहुत ही डिलिशियस रेसिपी। सबसे पहले कॉर्न, शिमला मिर्च, एलोपिनोस को अच्छे से कट कर लेंगे, फिर एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे, डालेंगे सॉल्ट, पेपर, खूब सारा चीज़ और ये हमारी फिलिंग रेडी है। लेफ़्ट ओवर रोटी लीजिए, बीच में लगाइए फिलिंग, इसे अच्छे से ऐसे फोल्ड कर दीजिए। दोनों तरफ से सेकना है जब तक कि वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। अपनी फेवरेट डिप के साथ इसे सर्व करो एंड एंजॉय।